गुड मॉर्निंग दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। और अभी हम लोग सो के उठे हैं और ये हमारा अलार्म है, ये उठा देता है हमें। क्यों? ये देखो, इसको नींद भी आ रही होती तो ये सोती नहीं है बिल्कुल भी। तुम सोते क्यों नहीं हो? एम क्या? सुबह सुबह इसकी आँख खुलती है करने लगती है, मैम मैम करती है, मैम मैम। इसको फ़ोन चलाना भी आ गया है। ये देखिए, इसको पकड़ने के लिए देखिए इसको टच स्क्रीन बहुत पसंद है, ऊपर नीचे स्लाइड करती रहती है। अरे भाई, हो गया।